मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं यासिर अहमद। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ज़ल्ज़लों की खबरें सुनना आम बात हो गई है, लेकिन इस मर्तबा सूरत हाल नहायत मुख्तलिफ है। म्यांमार और थाईलैंड के ऐसे इलाके जो सियाहत के लिए मशहूर हैं, वो भी इस तबाही की लपेट में आ चुके हैं। इस ज़ल्ज़ले की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि बड़ी बड़ी इमारतें मुनहदम हो गयी, सड़कें टूट गयी और अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स मलबे का ढेर बन गई। आज की वीडियो में हम इसी वाक़े की मुकम्मल तफसील जानेंगे। न सिर्फ ये कि ज़ल्ज़ला क्यों आया, बल्कि इसके पीछे छुपे मुमकिन साजिशी नजरियात को जानने की कोशिश भी करेंगे। हम देखेंगे कि क्या ये वाकई कुदरती आफत थी या इसके पीछे कुछ और राज छुपे हुए हैं। दोस्तों, ये सब कुछ जानने से कबल आप सबसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, हालिया दिनों में एक शदीद ज़ल्ज़ला म्यांमार और थाईलैंड के शहर बैंकॉक के इलाकों में आया, जो चाइना के करीब वाक़ है। इस ज़ल्ज़ले की शिद्दत 7.7 रिकॉर्ड की गई, जो कि एक इंतहाई खतरनाक सतह है। ज़ल्ज़ले की गहराई कम होने की वजह से इसका असर नहायत शदीद था और इसकी तबाहकारी ने बहुत से इलाकों को मुकम्मल तौर पर मुतासिर कर दिया। इमारतें लरज़ कर जमीन बोस हो गयीं और सड़कों पर मलबा बिखर गया। ये ज़ल्ज़ला ऐसे वक्त में आया जब लोग अपनी रोजमर्रा की सरगर्मियों में मसरूफ थे। दफातर, स्कूल और घरों में मौजूद लोग अचानक आने वाले इस खौफनाक ज़ल्ज़ले की जद में आ गए। शदीद लर्जियों के बायस बहुत सी इमारतें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गयी, जबकि कुछ इमारतें जुज़वी तौर पर नुकसानज़दा हुई। म्यांमार और बैंकॉक दोनों मुकामात पर ज़ल्ज़ले की शिद्दत बहुत ज्यादा थी। दोनों जगहों पर इमारतें गिर गयीं, सड़कें तबाह हो गयीं और ज़ेरे तामीर बिल्डिंग्स मलबे का ढेर बन गयी। इस तबाही की वजह से बहुत से लोग मलबे तले दबकर लापता हो गए और उनकी तलाश और अमदाद के काम अब भी जारी हैं। लोगों की चीखों पुकार सुनाई दे रही है और हर तरफ खौफ और परेशानी का माहौल है। थाईलैंड और खास तौर पर बैंकॉक अपनी सियाहत की सनत के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। बैंकॉक में सियाहों की बड़ी तादाद मौजूद होती है, जो वहाँ के मशहूर मकामात, शॉपिंग सेंटर्स और तारीखी मकामात को देखने के लिए आते हैं। लेकिन इस ज़ल्ज़ले ने सियाहत की सनत को एक बहुत बड़ा दचका पहुँचाया है। सियाहों की बड़ी तादाद महफूज मकामात की तलाश में होटलों और दीगर मकामात को छोड़कर निकल रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ ऐसी इमारतें जिनकी छतों पर स्विमिंग पूल्स मौजूद थे, उनका पानी ज़ल्ज़ले की शिद्दत की वजह से बहकर सड़कों पर गिरता रहा। ये मुनाजिर एक खौफनाक तस्वीर पेश कर रहे थे, जहाँ हर तरफ पानी, मलबा और तबाही बिखरी हुई थी। प्यारे साथियों, तमाम सूरत हाल के बाद म्यांमार और थाईलैंड की हुकूमतों ने इमरजेंसी नाफिज कर दी। बैनुल-अक़वामी सतह पर भी इमदाद की पेशकश जारी है ताकि मुतासरीन की मदद की जा सके। प्यारे दोस्तों, जब भी इस कदर शदीद ज़ल्ज़ला आता है तो सबसे पहला सवाल यही उठता है कि आखिर इस खौफनाक आफत की असल वजह क्या थी। क्या ये कुदरती तौर पर पेश आने वाला एक वाक़या था या इसके पीछे कुछ और अवामिल भी थे। इस मामले की तह तक पहुँचने के लिए हमें मुख्तलिफ पहलुओं को समझना होगा। सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि ज़ल्ज़ले आम तौर पर जमीन की प्लेटों की हरकत की वजह से आते हैं। जमीन की सतह मुख्तलिफ प्लेटों पर मुश्तमिल होती है, जो मुस्तकिल हरकत में रहती हैं। जब ये प्लेटें एक दूसरे से टकराती हैं, एक दूसरे के नीचे दब जाती हैं या एक दूसरे से दूर होती हैं, तो इनके दरमियान मौजूद तवानाई आजाद हो जाती है। ये तवानाई शदीद अर्तआश की सूरत में खारिज होती है, जो जमीन की सतह पर ज़ल्ज़ले की शक्ल में महसूस होती है। म्यांमार और थाईलैंड के दरमियान मौजूद फॉल्ट लाइन्स की हरकत को भी इस ज़ल्ज़ले का एक अहम सबब समझा जा रहा है। मगर दोस्तों, इस बार बात फॉल्ट लाइन तक महदूद नहीं है। कुछ माहिरीन का कहना है कि इस ज़ल्ज़ले की शिद्दत और इसके असरात इस हद तक गैर मामूली थे कि ये सिर्फ कुदरती अवामिल की बात नहीं हो सकती। इस तबाही के पीछे कुछ ऐसे अवामिल हो सकते हैं जो अब तक छुपे हुए हैं। बाद रिपोर्ट्स के मुताबिक म्यांमार के कुछ इलाकों में हालिया दिनों में गैर मामूली साइंसी तजुर्बात किए जा रहे थे। अगरचा इन तजुर्बात की तफसीलात को मुकम्मल तौर पर खुफिया रखा गया, लेकिन कुछ ज़राए का कहना है कि ये तजुर्बात ज़ेरे ज़मीन तवानाई की पैदावार या ज़खीरा करने के हवाले से थे। अगर तो ये दावे सही हैं, तो ये तजुर्बात जमीन की कुदरती हालत में गैर मुतवक्के तब्दीलियां पैदा कर सकते हैं, जो इस कदर शदीद ज़ल्ज़ले की वजह बन सकती हैं। नाज़रीन, एक और बात हैरानकुन है कि चीन ने ये इल्जाम आयद किया है कि इनके जदीद अलार्म सिस्टम में मुदाखलत की गई है। चीन के मुताबिक इनके अलार्म सिस्टम को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि वो ज़ल्ज़लों की पेशगोई 48 से 72 घंटे पहले कर सके, लेकिन इस बार इनका सिस्टम मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा और वो ज़ल्ज़ले की पेशगी की इतला देने में नाकाम रहे। चीन के माहिरीन का कहना है कि इनके अलार्म सिस्टम में की गई मुदाखलतें अमेरिकी साइबर हमलों का नतीजा हो सकती हैं। कुछ रिपोर्ट्स में तो यहाँ तक कहा गया है कि ये साइबर हमले जानबूझकर इस तरह किए गए ताकि चीन के अलार्म सिस्टम को गैर फाल किया जा सके। अगर तो वाकई ऐसा हुआ है तो ये मामला सिर्फ
एक कुदरती आफत का नहीं बल्कि एक आलमी सतह पर पैदा होने वाली साजिश का भी हो सकता है। तो अब सवाल पैदा होता है कि क्या वाकई ये ज़लज़ला इंसानों की सरगर्मियों का नतीजा था या फिर ये महज साजिशी नजरियात हैं जो इस खौफनाक तबाही के बाद फैलाए जा रहे हैं। दुनिया भर के साइंसदान इस वक्त इस वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं और मुख्तलिफ पहलुओं को समझने की कोशिश कर रहे हैं। बैनुल अक़वामी माहिरीन का कहना है कि म्यांमार और थाईलैंड के उन इलाकों में मौजूद फॉल्ट लाइन्स पहले भी ज़लज़लों की वजह बनती रही हैं, लेकिन इस बार की शिद्दत और तबाही को देखते हुए इनका कहना है कि शायद इस बार कुछ और अवामिल भी शामिल थे। ये मुमकिन है कि चीन का अलार्म सिस्टम तकनीकी खराबी का शिकार हुआ हो या फिर किसी तरह से इसका डेटा गलत हुआ हो। मगर अगर चीन के इल्जामात में कुछ भी सच्चाई है तो ये एक संगीन मसला है जिस पर फौरी तवज्जो देने की जरूरत है। लेकिन ऐसी खबरें फैलने के बाद अवाम में खौफ और बेयकीनी की कैफियत में इजाफा हो रहा है। कुछ लोग समझते हैं कि ये एक महज कुदरती आफत थी, जबकि कुछ का मानना है कि इसके पीछे बड़ी साजिश छुपी हुई है। इन नजरियात की वजह से लोगों के अंदर मुख्तलिफ किस्म के सवालात और शकूक व शुबहात पैदा हो गए हैं। प्यारे दोस्तों, ये तमाम बातें हमें एक चीज की तरफ इशारा करती हैं कि दुनिया भर के मुमालिक को अपने हिफाजती निजामों को मजीद मजबूत करने की जरूरत है। ख्वाह ये ज़लज़ला कुदरती था या इंसानी सरगर्मियों का नतीजा, हमें ये समझना होगा कि जमीन की हिफाजत और कुदरती आफात से बचाव के लिए मजीद मौसर इंतजाम की जरूरत है। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा बाबा वांगा जिन्हें दुनिया भर में बालगन की नोस्ट्राडामोस कहा जाता है, इन्होंने पहले ही ये पेशगोई कर दी थी कि 2025 कुदरती आफात और ज़लज़लों की तबाहकारियों का साल होगा। इनके मुताबिक ये साल जमीन की सतह पर ऐसे शदीद ज़लज़लों का मुशाहिदा करेगा जो पहले कभी देखने में नहीं आए। इनका मानना था कि जमीन की प्लेटों में गैर मामूली हरकत और कुछ इंसानों की गलतियों की वजह से दुनिया भर में खौफनाक ज़लज़ले आएंगे जो हर चीज को तहस नहस कर देंगे। बाबा वांगा की पेशगोइयों के मुताबिक 2025 में दुनिया एक ऐसे दौर में दाखिल होगी जहां कुदरती आफात का तसलसल बढ़ जाएगा, खास तौर पर वो मुमालिक जो फॉल्ट लाइन्स पर मौजूद होंगे। इनके लिए खतरा बढ़ता जा रहा है। इनकी बातों को आज की तबाहकारियों से जोड़ा जाए तो हैरत होती है कि इनकी पेशगोइयां किस कदर हकीकत के करीब हैं। बाबा वांगा ने अपने हयात के आखिरी दिनों में बार बार खबरदार किया था कि दुनिया को अपनी हिफाजत के लिए तैयार रहना होगा। उन्होंने ये भी कहा था कि कई मुमालिक में ऐसे साइंसी तजुर्बात किए जाएंगे जो कुदरती आफात का सबब बन सकते हैं। और आज हम देखते हैं कि म्यांमार और थाईलैंड के उन इलाकों में भी ऐसे तजुर्बात की खबरें गर्दिश कर रही हैं जो इस ज़लज़ले की शिद्दत का एक मुमकिन सबब हो सकती हैं। जी तो प्यारे साथियों, ये थी हमारी आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर करके हमारी हौसला अफजाई भी जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।